नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर राजीव शर्मा है। एक प्रयास किया है मैंने राम कथा को आधुनिक कविता में लिखने का। उसका एक दृश्य आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। इस दृश्य में विश्वामित्र अपने यज्ञ की रक्षा के लिए राम और लक्ष्मण को महाराज दशरथ से मांगकर ले जा रहे हैं और अब वो उस स्थान पर पहुंच चुके हैं, उस वन में पहुंच चुके हैं जो ताड़का के आतंक से व्याप्त है। तो लीजिए, आनंद लीजिए इस दृश्य का। इसमें संवाद भी है, दृश्य परिकल्पना भी है, उसका चित्रण भी है। एक छोटा सा प्रयास आपके समक्ष। बिखर गया गहरा मौन तीनों के मध्य। सूर्य का प्रकाश अब हो चला है मध्यम। बढ़ रहे थे तीनों द्रुत गति से गंतव्य की ओर। सहसा बाधित किया उनकी गति को किसी जंगली पक्षी के कर्कश स्वर ने। गुजरा अगले क्षण उनके निकट से भयाक्रांत हरिणों का झुंड। घुमाई दृष्टि सतर्क राम ने सभी दिशाओं में। उड़ गया खड्ग सौमित्र का आक्रमण की मुद्रा में। विश्वामित्र भी हो गए थे सतर्क आगामी संकट के प्रति। वायु का प्रवाह भी जैसे हो गया था अवरुद्ध। खड़ी हो गई उनके समक्ष सहसा एक युवती, निकलकर पेड़ों की झुरमुट से। रह गए सभी हतप्रभ देखकर उसका अप्रतिम सौंदर्य। सांध्य प्रकाश में दमकता उसका सौंदर्य डाल रहा था सभी को अचरज में। देखने लगी वे राम और लक्ष्मण को विस्फारित नेत्रों से। गौर वर्ण सुडौल देह यष्टि, काले घुंघराले केश और मस्तक पर लटकती कुंचित लटें। था गहन सम्मोहन उसके विशाल नेत्रों में। पूछा उसने परिचय राम और लक्ष्मण का कोमल वाणी, और पूछा कारण उनसे इस निर्जन प्रदेश में आने का। तब दिया परिचय राम ने अपना भ्राता सहित सहज भाव से, और बताया ब्रह्मर्षि विश्वामित्र की यज्ञ रक्षा अपना उद्देश्य निर्भीकता से। बिखर गई कुटिल मुस्कुराहट युवती के मुख पर। क्या नहीं जानना चाहोगे तुम मेरा परिचय? चक्रवर्ती सम्राट दशरथ पुत्र राम। था गहरा विद्रूप उस युवती की वाणी में। मत करो बातें इस दुष्टा से हे राम, कहा महर्षि ने चिल्लाते हुए। यही है राक्षसी ताड़का, इस वन की स्वामिनी। चढ़ाओ प्रत्यंचा अपने कालजयी धनुष पर अविलंब, और कर दो वध इस पापिनी का। बचाने को ऋषियों का अस्तित्व। गूंज उठा वह संपूर्ण वन क्षेत्र। सहसा ताड़का के क्रूर अट्टहास से। बदल रही थी मुखमुद्रा ताड़का की। देखा विस्मित राम ने और सौमित्र ने। क्यों करता है प्रयास व्यर्थ ही मेरे वध का मूर्ख विश्वामित्र? किया है तूने दुस्साहस इस वन क्षेत्र में प्रवेश का, दो राजकुमारों के बल पर। चुकाना होगा तुझे मूल्य इस दुस्साहस की। का इन कुमारों के साथ अपनी मृत्यु से धारण कर लिया। इन शब्दों के साथ ही ताड़का ने अपना विकराल रूप, कृष्ण वर्ण, बेडौल देह यष्टि और रूखे बिखरे केश, आग्ने नेत्रों से झांकती क्रूर रक्त पासा, भौड़ी नासिका, शुष्क होठों के मध्य रक्त में सने टेढ़े मेढ़े दांत, बार बार लपलपाती जिह्वा, धूल धूसरित वस्त्र और हाथ में कटीला मुगदर। झपटी व शीघ्रता से महर्षि पर उन्हें खा जाने के लिए कूद पड़े। अगले क्षण सौमित्र ताड़का के समक्ष हटाकर महर्षि को एक और, इससे पहले कि समझ पाता कोई कुछ भी,
कर दिया सौमित्र ने ताड़का को नासिका विहीन खड्ग प्रहार से। फूट पड़ा रक्त का झरना राक्षसी के भद्दे मुख से। था यह अप्रत्याशित उस अपरिमित बलशालिनी जातुधानी के लिए। भर दिया इस घटना ने उसके मस्तिष्क को क्रोध और अपमान से। सहसा हो गई वह ओझल सबकी दृष्टि से। हो उठे थे विश्वामित्र तनिक असहज। न करो विलंब अब तनिक भी हे धनुर्धारी राम, इससे पहले कि हो जाए आगमन रात्रि का, इससे पहले कि बढ़ जाए प्रबलता आश्री शक्तियों की, इससे पहले कि हो जाए एकत्रित यहाँ मायावी असुरों का समूह, इससे पहले कि प्रारंभ कर दे दुष्ट ताड़का मायावी युद्ध। करो संधान अपने कालजयी धनुष पर अमोघ बाण का और कर दो वध अविलंब दुष्ट ताड़का का। उभर आए सहसा असमंजस के चिन्ह राम के मुख पर। क्या नहीं है ताड़का अवध्य एक स्त्री होने के कारण? हे मुनीश्वर, किया स्पर्श राम के गंभीर स्वर ने विश्वामित्र के कानों को। अवश्य ही है वे एक स्त्री, किंतु नहीं है वे अवध्य। किए उसने अपराध जघन्य आर्यावर्त की पवित्र धरती पर। नहीं है इसके अतिरिक्त कोई दृष्टांत प्रथम, जब होगी दंडित कोई स्त्री किसी राजपुरुष द्वारा। महर्षि भृगु की पत्नी कर देना चाहती थी एक बार वध इंद्र का। काट दिया था उसका मस्तक श्री विष्णु ने अपने चक्र से, जानकर उसका मंतव्य, और की थी सहायता देवों की, देकर इंद्र को प्राणदान। क्या कारण हो सकता है फिर आज इस असमंजस का? समझाया ब्रह्मर्षि ने राम को देकर दृष्टांत। प्रस्तुत हूं मैं करने को दंडित दुष्ट ताड़का को, हे गुरुदेव। कर देता हूं मैं नष्ट तत्काल इसकी आवागमन की शक्ति को, कहा राम ने ब्रह्मर्षि से विनम्र स्वर में। नहीं है यह समाधान इस विकट समस्या का, हे दशरथ नंदन। तुम्हारा यह कृत्य भर देगा ताड़का के मस्तिष्क को क्रोध और अपमान से, भड़का देगा अपमानित क्रोध प्रतिशोध की ज्वाला को। सक्रिय हो उठेगा असुरों का समूह और भी अधिक। नहीं होगा उचित किसी भी प्रकार छोड़ना जीवित ताड़का को। मत दो स्थान इस क्षण संकल्प और विकल्पों को अपने हृदय में, और करो वध इस पापिनी का, कि है ये मेरा आदेश, कहा विश्वामित्र ने राम से समझाते हुए। जताई सहमति सौमित्र ने भी विश्वामित्र के कथन पर। इससे पहले कि बोल पाते राम कुछ भी, छा गया अंधकार आकाश में। हो गया असंभव देख पाना तनिक भी धूल के कारण। होने लगी सहसा पत्थरों की वर्षा अंधेरे आकाश से। कांप उठा संपूर्ण वन प्रदेश आकाशीय विद्युत के घोर शब्द से। बरसने लगे इसके साथ ही अग्निपिंड आकाश से। उपस्थित हो गया क्षण मात्र में भयंकर दृश्य उनके समक्ष। करो संधान शब्द वेदी बाण का अपने कठिन कोदंड पर, काटने को आसुरी माया, हे राम, कहा विश्वामित्र ने राम से लगभग चिल्लाते हुए। छोड़ दिया राम ने अमोघ बाण आकाश में, शीघ्रता से करते हुए आज्ञा पालन। विलुप्त हो गया वह भयंकर दृश्य क्षण मात्र में। सहसा करने लगी ताड़का प्रचंड अट्टहास होकर स्थित आकाश में। देखा अगले ही पल सभी ने होकर विस्मित। छोड़ने लगी अग्नि ज्वालाएं पर्वताकार ताड़का अपने विकराल मुख से। कर रहा था उत्पन्न उसका विकराल रूप। आश्चर्य मिश्रित भय बढ़ती जा रही थी उसकी आक्रामकता प्रतिक्षण। अधिक विलंब हो सकता है अब घातक, समझ चुके थे राम। किया संधान उन्होंने दिव्यास्त्रों का अपने कठिन कोदंड पर, और छोड़ दिया उस दिव्यास्त्र को ताड़का की ओर खींचकर कान तक। वेद दिया उस दिव्यास्त्र ने ताड़का के वक्षस्थल को निर्ममता से। गिर पड़ी अगले क्षण वह भयंकर राक्षसी भूमि पर कटे वृक्ष की भांति। गूंज उठा संपूर्ण वन प्रदेश उस जातुधानी की करुण चीख से।
उड़ गए वृक्षों पर सोए पखेरु, करते कोलाहल घबराकर उस घोर शब्द से। साथ ही उड़ गए प्राण पखेरु उस राक्षसी के अनंत आकाश में। एकत्रित हो गया वहां क्षण मात्र में असुरों का समूह। सुनकर गगन भेदी चीत्कार ताड़का का, फटी रह गई उसकी आंखें घोर विस्मय से। था जो दृश्य उनके समक्ष था वे उनके लिए सर्वथा अविश्वसनीय। मृत ताड़का की स्थूल देह पड़ी थी धरती पर औंधे मुंह। हो गई थी धरती रक्त रंजित उसके रक्त वमन से। धस गया था उसका मुख रक्त मिश्रित धूल की कीच में। हो गया था पार राम का बाण विदीर्ण कर उसके वक्ष को। भर दिया था इस दृश्य ने असुरों के मस्तिष्क को भय से। अगले ही क्षण अपनाया उन्होंने वहां से पलायन का मार्ग। छा गई विश्वामित्र के मुख पर अपूर्व शांति। तो ये दृश्य था जिसमें मैंने प्रयत्न किया है भगवान श्री राम के द्वारा ताड़का वध के दृश्य का, के चित्रण का। आशा करता हूं ये दृश्य आपको पसंद आया होगा। नमस्कार।